दिल्ली सरकार ने दिल्ली से कुछ जगहों को डिलीट करना शुरू कर दिया है। धारावी मॉडल से इंस्पायर होकर बस्तियों को नया रूप देने का काम शुरू हो गया है। कालकाजी, वजीरपुर, मद्रासी कैंप, तैमूर नगर, जहां कभी बस्तियां थी वहां आज सिर्फ मिट्टी और मलबा बचा है। अब तक 9 एकड़ लैंड क्लियर किया जा चुका है और लगभग 27,000 लोग डिस्प्लेस हो चुके हैं। सरकार का कहना है ये सब कोर्ट ऑर्डर्स, फ्लड रिस्क और इलीगल इंक्रोचमेंट की वजह से हो रहा है। फुटपाथ्स और रोड की ब्यूटिफिकेशन, ड्रेन क्लीनिंग और पब्लिक स्पेसेस का रिवैम्प भी पैरेलल चल रहा है। तो क्या ये बदलाव सच में डेवलपमेंट है या बस एक और डिस्प्लेसमेंट? इस बारे में और जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल पर इस वीडियो को ज़रूर देखें।